हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम बात करने वाले हैं कि हमें डी-लिंक की मॉडेम कैसे ठीक करनी है। पहले तो हम आपको ये बताते हैं कि इस मॉडेम में प्रॉब्लम क्या थी। तो ये हमारी मॉडेम है। इसमें जो ये सेकंड नंबर की इंटरनेट की लाइट है ये भी बंद हो गई थी, और जो वाईफाई की लाइट है ये भी बंद हो गई थी। एंड वी इवन कॉन्टैक्टेड आर आईएसपी प्रोवाइडर, आर इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, और वो बंदा भी आकर देख कर गया, बट उसे भी इस चीज़ का हैक नहीं मिला और उसने डिक्लेयर कर दिया कि आपका राउटर, आपकी मॉडेम ख़राब हो चुकी है और आपको नई ऑर्डर करनी चाहिए। एंड आपको तो पता ही है कि नई मॉडेम की रेट इट्स अराउंड 2000 रुपीज़ समथिंग। सो वी थॉट ऑफ चेकिंग इट अप आवरसेल्व्स। तो यूजुअली जब ऐसी लाइट्स बंद हो जाती है तो हम अपना रीसेट बटन दबा के ये वाला पार्ट प्ले करते हैं, और रीसेट बटन डिवाइस के पीछे होता है। हमने वो सब चेक कर लिया, हमने इवन इस राउटर और मॉडेम को खोल दिया था, बट एक छोटी सी मिस्टेक है जो शायद आप लोग भी कर रहे होंगे और हम भी करते हैं। इस प्रोडक्ट का एक हैक है, इस डी-लिंक की मॉडेम का एक हैक है, और वो हैक ये है कि इसका जो रीसेट बटन है वो पीछे की तरफ है। आप देख सकते हैं कि ये रीसेट बटन जिसके नीचे RST लिखा हुआ है, ये वो रीसेट बटन है। आप किसी भी माचिस की तुल्ली से या कोई भी शार्प ऑब्जेक्ट से इसको दबा सकते हैं और ये आपको रिकॉर्ड्स और आंसर्स देगा। तो बस आज के लिए सिर्फ इतना ही। एक बार आपने इस रीसेट बटन को दबा दिया तो आप देखेंगे कि आपके इंटरनेट की लाइट और वाईफाई की लाइट मोस्ट प्रोबेबल कंडीशंस में वापस आ जाएगी और आपको ये वाला दिक्कत फिर से नहीं होगा। और इसके अलावा ये छोटा सा हैक आपके 2000 रुपीज भी बचा सकता है। और हाँ, रीसेट बटन दबाने के बाद आपको मॉडेम एक बार फिर से कॉन्फ़िगर करनी पड़ेगी। तो कॉन्फ़िगर के इंस्ट्रक्शंस आपको डी-लिंक की सपोर्ट साइट पर मिल जाएंगे। सो थैंक यू सो मच फ्रेंड्स, आज के वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही। अगली बार हम आएंगे एक और टेक्निकल हैक के साथ आपके सामने। धन्यवाद।